इनको मैं कितना बचाती हूँ फिर भी ये लड़ने लग जाते हैं। नो इब्राहिमी, नो नो नो, क्रिस्टी नो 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 नो। तेरी आँख खराब है फिर भी तू लड़ती है इब्राहिमी। नो नो बोला ना, आँखें देखो बिल्कुल। क्या करूँ मैं, इसका इलाज भी कैसे कराऊँ? ये तो हाथ काबू आते नहीं है, जंगली हैं और फिर काट ना दे मुझको। नहीं तो मैं तो चाहती हूँ मैं दवाइयाँ तो लेके आती हूँ, इनको देती भी हूँ, लगाती भी हूँ, पर इंजेक्शन का मुझे नहीं पता ना, और ना ही डॉक्टर लगाएगा एकदम से। इब्राहिमी नो नो नो, लड़ना नहीं ना उससे, कितनी गलत बात है बताओ, क्यों लड़ते हो? क्रिस्टी खाने के लिए आई थी ना, खाने के लिए आई थी ना। है इब्राहिमी, नो भाई नो नो नो, नहीं लड़ने का, नहीं लड़ने का। ओह शिट।